हाय व्यूअर्स, मैं हूँ डॉक्टर प्रेम जी आयुर्वेदिक। आज मैं इस वीडियो में आपको वायरल फीवर और इस वायरल फीवर का वजह आई हुई सर्दी और खांसी को भी ठीक करने वाली दो बेहतरीन घरेलू नुस्खों के बारे में बताने वाला हूँ। इस नुस्खे को यूज़ करने से आपका वायरल फीवर और टाइफाइड फीवर और मलेरिया, डेंगू, ये चारों टाइप की फीवर को यानी इस ज्वर को ठीक कर सकता है। घरेलू नुस्खे को यूज़ करते हुए आप इंग्लिश दवा को भी खा सकता है, यानी इंग्लिश दवा को खाते हुए इस आयुर्वेदिक नुस्खे को भी यानी इस घरेलू नुस्खे को भी आप यूज़ कर सकता है। ऐसा भी आप आसानी से यानी जल्दी आपका इस फीवर को ठीक करने वाली है। ये जानने से पहले आप अभी तक मेरी इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो आप अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। अभी चलता हूँ इस वीडियो के अंदर। आपको पहले इस वायरल फीवर को ठीक करने के लिए क्या क्या पौधे की ज़रूरत पड़ता है और इसे कैसा बनाना है और कैसा यूज़ करना है बताने वाला हूँ। तो आप पूरा एंड तक देखने से आपको अच्छा सा जानकारी मिलने वाली है। तो पहले इस वायरल फीवर को ठीक करने के लिए आपको ज़रूरत पड़ता है, ये है तुलसी का पत्ते की ज़रूरत पड़ता है। देखिए इस तुलसी को, देखिए इस तुलसी पत्ते को आपका इस वायरल फीवर को और सर्दी खांसी को ठीक करने के लिए इस तुलसी का पत्ते को इस्तेमाल करनी पड़ती है। और इसके साथ काली मिर्च, देखिए काली मिर्च की ज़रूरत पड़ती है। और ये है गुड़ूची, देखिए इस गुड़ूची की पत्ते का ज़रूरत पड़ता है। देखा ऐसा होता है गुड़ूची की, देखिए गुड़ूची को, ठीक है। अभी इसे कैसा बनाना है मैं बताने वाला हूँ। अगर आप बड़े लोग हैं यानी 12 साल का ऊपर है तो आपको इस दवा को कैसा बनाना है कि देखिए आपको क्या करना है कि अगर 12 साल का ऊपर है तो आपको क्या करना है कि इस तुलसी का 5 पत्ता लेनी है और इसमें 2 काली मिर्च डालनी है। देखिए 2 काली मिर्च और 5 तुलसी का पत्ता, देखिए ऐसा करके इसे चबा चबा कर खाना है, ठीक है। ऐसा रोज़ यानी दिन में 2 से 3 बार यानी 2 या 3 बार इसे खाने से आपकी जो अंदर की फीवर है यानी वायरल फीवर हो और मलेरिया हो, टाइफाइड हो और डेंगू में भी इसे आप आसानी से यूज़ कर सकता है। ये ऐसा 2-3 बार खाने से, रोज़ 2-3 बार खाने से आपका यानी हर तरह की फीवर ठीक होने वाली है और फीवर के साथ आपका ये सर्दी और खांसी भी दूर होने वाली है, ठीक है। ये एक पहले नुस्खा है, ये 12 साल का ऊपर वाले के लिए। अगर 12 साल से नीचे है तो आप क्या करना है कि उनके लिए पीने वाली एक दवा को बनानी पड़ती है, क्योंकि वो लोग अगर 12 साल से नीचे है, छोटा बच्चा है, तो वो लोग खाने के लिए इच्छा नहीं लगता है यानी खाने के लिए उनका मन नहीं लगता है, तो उनके लिए पीने के लिए दवा को बनानी पड़ती है। तो उसके लिए क्या करना है कि आप एक छोटी सी ग्लास लीजिए और इसमें ये 5 पत्ते का रस निकालिए। तो देखिए मैं कैसा निकाल रहा हूँ। देखिए ऐसा 5 पत्ते का रस निकालिए और इसमें एक काली मिर्च को क्या करना है कि चूर्ण बना लीजिए। तो देखिए ऐसा एक काली मिर्च को लेकर चूर्ण बनाकर इसमें डालिए, ठीक है। अभी इसमें शहद डालनी है, थोड़ा सा शहद डालिए क्योंकि ये शहद डालने से बच्चे लोग पी सकता है इजीली। ठीक है, थोड़ा सा शहद डाला है इसमें और इसमें थोड़ा सा पानी डालिए।
अभी इसे अच्छा सा मिक्स कर लीजिए, ठीक है। बस अभी ये बच्चों के लिए पीने की दवा तैयार है। तो इसे बच्चों के लिए 2-3 बार यानी दिन में 2-3 बार पिला लीजिए। ऐसा पिलाने से उनका भी फीवर यानी वायरल फीवर हो, टाइफाइड हो, मलेरिया भी हो, सब ठीक होने वाली है और उसके साथ ये सर्दी और खांसी भी दूर रहने वाली है, ठीक है। और दूसरी है, आपको क्या करना है कि ये है गुड़ची। आप इस गुड़ची को पत्ते को यूज़ करनी पड़ती है। आपको क्या करना है कि एक बोल लीजिए। उस बोल में आप ऐसा छोटी ग्लास, देखिए इस छोटी ग्लास का 2 ग्लास पानी उसमें डाल लीजिए। उस पानी में आप इस 3 पत्ते को ऐसा थोड़ा सा कूट पीस करके उसमें डालकर उसे उबाल लीजिए, ठीक है। जब तक उबालना पड़ता है कि जो 2 ग्लास है पानी वो पूरा उबाल कर 1 ग्लास होने तक आपको उबालनी पड़ती है। 1 ग्लास होने के बाद आप उसे छान कर 1 ग्लास में रख लीजिए। उसके बाद आप क्या करना है कि 2 काली मिर्च को उसमें कूट पीस करके उसमें डालें, यानी चूर्ण बनाकर गुड़ीची का पत्ते की पानी में इसका 2 काली मिर्च का चूर्ण उसमें डालकर आपको पीना है। ये भी आप दिन में 2-3 बार पी लीजिए। ऐसा पीने से आपका इस वायरल फीवर और टाइफाइड, मलेरिया के साथ आपका जो पुरानी फीवर है अंदर से ठीक होने वाली है, यानी पुरानी फीवर भी इसे ठीक हो सकता है और बॉडी का इम्यून सिस्टम भी बढ़ जाती है। उसका वजह से आपका हर तरह की बीमारियां भी ठीक होने वाली है। उतना अच्छा सा ये गुड़ची का पत्ता काम करने वाली है, ठीक है। और ऐसा अच्छा वीडियोस की जानकारी के लिए मेरी इस चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए ताकि मेरी नया वीडियो अपडेट पाने के लिए। आपको मेरी इस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कीजिए। इस वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।